हेलो गाइस, मैं हूं ओमकार। और भाई साहब, आपने कभी ना कभी तो बचपन में ऐसे कप्स के साथ में कप फोन तो ज़रूर से बनाया होगा। तो आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले कप फोन और देखने वाले कि इसकी वॉइस कितने दूर तक आती है। मतलब कि रस्सी बांध देंगे ऐसी वाली, जो कि मेरे हाथ में आप देख सकते हो, ऐसी रस्सी बांध देंगे। मतलब कि ये छोटी वाली है और बड़ी वाली भी है हमारे पास में। ऐसे कप फोन होते हैं जो कि हमने पानी पीने के काम में आते हैं। तो इसी कप का इस्तेमाल करने वाले इसी वीडियो में। और छोटे कप भी है हमारे पास में, उसको भी लगा कर देखेंगे और बड़े को भी लगा कर देखेंगे, जो कि पेपर के आते हैं। और जो मेरे हाथ में है ये जो प्लास्टिक के, जो इसको भी लगा कर देखेंगे और उसको पेपर वाली कप को भी लगा कर देखेंगे कि क्या किस में वॉइस क्लियर आती है। और डिस्टेंस भी बढ़ा कर देखेंगे, मतलब कि 100 मीटर 200 मीटर ऐसे बढ़ा कर देखेंगे। और बीच में रस्सी फंसा देंगे जो मेरे हाथ में है अभी। और जो मेरे हाथ में है, जो फ़ोन पकड़ा है मैंने, क्योंकि हमारे पास में जो है माइक नहीं है, तो मैंने इसको मोबाइल में वॉइस रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आपको आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही है, कमेंट में नीचे ज़रूर से बता देना। और वीडियो स्टार्ट कर दे। ऐसे यूनिक आइडिया के लिए लाइक का जो बटन है वो भाई सब जरूर से दबा देना। क्या करने वाले, सिंपली जो बीच में से 2 रस्सी बांध देंगे और जो उधर एक बंदा रहेगा और मैं इधर बात करूंगा। क्या वॉइस आ पाएगी या नहीं आ पाएगी, वही हम इस वीडियो में देखेंगे। तो ऐसे यूनिक से आइडिया के लिए लाइक का जो बटन है भाई साहब वो जरूर से दबा देना। हम फटाफट इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो गाइस भाई साहब, जो मेरे हाथ में जो कप से वो हमें लगने वाली इस वीडियो में। और जो मेरे हाथ में अलग साइड में रखा है वो भी लगने वाला है, जो कि इसमें जो रस्सी है वो भी लगने वाली है। और जो रस्सी को फंसाते हैं बीच में और देखते हैं कि क्या वॉइस आ पाती है या नहीं आ पाती है, कितने दूर तक आएगी, वो नीचे कमेंट में जरूर से बता देना। आज के यूनिक से ज़माने में गाइस, जो कि हम मल्टीपल कॉल करते हैं, जो कि फ़ोन में ऐड कॉल का ऑप्शन होता है हमारे कॉल में, जो कि हम इधर एक दोस्त को कॉन्फ्रेंस में लेते हैं, जो कि हम एक दोस्त के साथ बातचीत करते हैं और दूसरे दोस्तों के साथ में भी कॉन्फ्रेंस में बातचीत कर सकते हैं। उसे कहते हैं कॉन्फ्रेंस, जो कि हम ऐड कॉल करते हैं। मतलब कि 3-4 दोस्त होते हैं हमारे जो एक साथ फ़ोन पर बात कर सकते हैं, वो भी वीडियो बना देंगे गाइस। लेकिन कब फ़ोन के साथ में हम एक दूसरे के साथ में कैसे बातचीत करने वाले, इसमें बीच में रस्सी फंसा देंगे। रस्सी के साथ में वॉइस ट्रांसलेट करेंगे कि देखेंगे कितनी दूर तक ये आवाज़ हमारी सुन पाता है या नहीं सुन पाता है। इसे फटाफट से बनाना स्टार्ट कर देते हैं। आप लोग इस यूनिक से आइडिया के लिए लाइक का जो बटन है नीचे वो जरूर से दबा देना। हम लोग इसे बनाना स्टार्ट कर देते। तो शुरू करते हैं भाई साहब फटाफट से। तो गाइस बनाना स्टार्ट कर देते, जो कि मैं दिखाने वाला हूँ। हमारे पास में ऐसे कप्स भी है, क्योंकि मैंने फ़ोन हाथ में पकड़ा है, क्योंकि मेरे पास में जो कोई माइक का जो जुगाड़ है वो नहीं है। लेकिन मेरी वॉइस डायरेक्ट कैमरे में जा रही है, लेकिन माइक खराब हो चुका है, तो इसलिए मैं फ़ोन में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। फ़ोन में आपको सुन पा रहा है कि नहीं सुन पा रहा है वो भी टेस्ट करेंगे। जो कि मेरे पास ऐसे कप है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। मेरे पास ऐसे भी कप है, जो को आप देख सकते हो, पूरे बंडल हमने लाए हैं। जो कि ऐसे वाले भी कप है जो कि पेपर से बने हैं। और जो ये कप है गाइस, आप देख सकते हो, ये वाले कप जो कि प्लास्टिक से बने हैं। और ये वाले कप है, आप लोग देख सकते हो, ये वाले कप है जो कि ये पेपर से बने हैं। तो इसे बनाना फटाफट से स्टार्ट कर देते हैं। बीच में से क्या करते हैं, पेचकस से होल कर लेते हैं। और होल्स के बीच में से जो रस्सी है हमारे पास में इधर को, तो इसे बांधना मतलब कि जोड़ देते हैं और डिस्टेंस बढ़ा लेते हैं 100 मीटर 200 मीटर। और देखते हैं क्या वॉइस आ पाती है या नहीं आ पाती है। तो फटाफट से इसे इसमें डालना शुरू कर देते हैं। गाइस फाइनली ज्वाइन कर चुके हैं दोनों लोग। वाई ग्रेडी वहां पर दिखाओ।
वहाँ निकल गया है भाई साहब। और मैं जो यहाँ पर जूम करके दिखाता हूँ आपको, जूम देख सकते हो आप लोग, जूम वो वहाँ पर है और देख सकते हो मैं यहाँ पर हूँ। मतलब कि 100 मीटर की दूरी है भाई साहब, 100-150 मीटर की दूरी है। क्या इसमें वॉइस आ पाएगी? मेरा जो वॉइस रिकॉर्डर चालू है मैं इसमें रख दूंगा और आप लोग जो वॉइस सुन सकते हो कि क्या आवाज आ रही है या नहीं आ रही। हमारे पास में दूसरे कप्स भी है यहाँ पर रखे, इसमें ट्राई करते हैं पहले इस कप के साथ में प्लास्टिक के, फिर बाद में इस पेपर कप के साथ में करेंगे क्या किसमें क्लियर वॉइस आती है वो भी देखेंगे भाई साहब। और जो है अभी जो है बोलना जो है वॉइस चालू करते हैं जो कि क्लियर आती है कि नहीं आप लोग सुन सकते हो। थोड़ा टाइट करो, थोड़ा टाइट करो, पीछे जाओ, थोड़ा टाइट करो थोड़ा निखिल, थोड़ा टाइट रखो निखिल। मेरा जो आवाज है आपको आ रहा है गाइस, में देख सकते हो आप लोग। निखिल उधर से आपका नाम बताना है, आपको जो गाना एक आता है वो भी बताना। आपका नाम बता निखिल पूरा। निखिल तो आपका एक सॉन्ग आता है, सॉन्ग सुना सकते हो निखिल आप कोई? गाइस देख सकते हो आप लोग कैसे क्लियर वॉइस आ रही है पूरी। हमारा जो गाइस जो आपका एक सॉन्ग सुनो, सैराट का सॉन्ग सुनाओ फेमस कोई भी, देख सकते गाइस। निखिल जो है अभी तुम्हारे गर्लफ्रेंड का कोई नाम है तो वो भी बता दो इसमें। गाइस देख सकते हो आप कितनी क्लियर वॉइस आ रही है, मतलब कि और कुछ बता दो गाइस, मतलब कि वॉइस टेस्टिंग करो 1 2 3 1 2 3। गाइस देख सकते हो आप लोग कितना क्लियर आया, वो कितना दूर है गाइस देख सकते हो आप लोग। मैं जो वॉइस है मेरी इसमें मैं अपना फोन है जो इसमें रख रहा हूँ, मतलब कि वॉइस रिकॉर्डर है मेरे हाथ में जो इसमें रख रहा हूँ मैं, और वो कितनी दूर है गाइस देख सकते हो आप लोग। उधर भी दिखाओ एक बार जूम करके एक बार दिखा दो वो कितनी दूर है गाइस। भाई साहब देख सकते हो आप लोग वो इतनी दूर है और मैं इधर हूँ, वो उधर से इधर वॉइस आ रही है। मतलब कि इतना ईयर फ्रिक्शन ट्रैक है, मतलब कि ईयर के नॉइस कैंसलेशन है वो भी इतना ज्यादा है, मतलब कि आपको वॉइस भी आ रही है नहीं आ रही मुझे नहीं पता, लेकिन फिर से एक बार रखते हैं। निखिल 1 से लेके 10 तक नंबरिंग करो, अपने सुना दो इसमें आता है कि नहीं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। गाइस देख सकते हो कितना दूर है, लेकिन आप बोल दो सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और शेयर कर दो इस वीडियो। सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और शेयर कर दो। गाइस देख सकते हो इतना दूर टाइट है, वो उतना दूर है वो भी, लेकिन इससे भी वॉइस आ रही है। गाइस फिर से एक बार मानो 1 से लेके 10 तक। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। गाइस देख सकते हो आप लोग कितना क्लियर वॉइस आ रही है, मतलब कि आपको जब इस कप फोन के साथ में हमने किया इस एक्सपेरिमेंट तो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर से कर देना भाई साहब। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में, किसी नए एक्सपेरिमेंट के साथ में। ये वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर से कमेंट में नीचे बता देना। और गाइस आपको इस नए जमाने के एडवांस टेक्नोलॉजी मतलब कि कॉन्फ्रेंस कॉल और एड कॉल चाहिए तो पार्ट 2 जरूर से लिख देना। पार्ट 2 भी डिस्क्रिप्शन में मतलब कि कमेंट में नीचे जरूर से बता देना पार्ट 2 चाहिए कि नहीं चाहिए, वो भी आपके लिए बना देंगे आपके डिमांड के कारण। इस वीडियो पे अगर 50,000 लाइक आते तो हम बना देंगे आपके लिए पार्ट 2। जरूर से कमेंट में लिख देना पार्ट 2 चाहिए कि नहीं चाहिए। उसमें क्या करेंगे ऐसे रस्सी बांध देंगे और उसमें जो 20 में से प्लस वाले आकर को आइकन कर देंगे और 4 लोग और ऐड कर देंगे इसमें, और देखेंगे कि क्या सभी के पास मेरी जो वॉइस है वो जाती है कि नहीं जाती है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए धमाकेदार एक्सपेरिमेंट के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार और बाय बाय।